नमस्कार, इलेक्ट्रिकल गुरुकृपा चैनल में आप सबका स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि सीलिंग पंखा जो है वो चलते चलते अटक जाता है और आवाज़ करता है, गू गू जैसा आवाज़ आता है इसके अंदर से, हैमिंग मारता है ऐसा। आपको चालू करके दिखाते हैं। इसके अंदर से आवाज़ आता है और ये लॉक हो जाता है। तो इसको हम आपको सीरीज़ पर चेक करके दिखाते हैं। देखिए आवाज़ आता है इसके अंदर से। चलते चलते ऐसा आवाज़ आ जाता है। तो इसको ठीक कैसे करेंगे आप, तो आज की वीडियो में देखने वाले आप भी आसानी से कर सकते हैं इसको। तो चलते चलते आवाज़ आता है। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलते चलते रुक जाता है, आवाज़ करता है, उसका अंदर से बूंग वैसा आवाज़ आता है। यानी उसका क्या प्रॉब्लम है उसको खोल के चेक करेंगे। देखिए ऐसा आवाज़ आता है कि जैसे कि नीचे ऊपर से ऐसा नीचे गिर जाए, ऐसा बहुत तेज़ से आवाज़ आता है और वाइब्रेशन ज़्यादा करता है। इसको कैसे ठीक करेंगे, चलिए इसको 2 मिनट में खोल लेते हैं और अंदर क्या प्रॉब्लम रहता है आपको दिखाएंगे। ये आवाज़ बेरिंग ख़राब होने के बाद भी आता है और शाफ्ट में उसको अंदर ऐसा गाला पड़ जाता है, शाफ्ट कट हो जाता है, इसके बाद भी ऐसा आवाज़ आता है। तो उस दोनों में से क्या प्रॉब्लम है वो देखेंगे। पंखा तो चालू होता है लेकिन आवाज़ बहुत ज़ोर ज़ोर से करता है वो। चारों तरफ इसका ये हाई स्पीड फैन है अपना 24 इंच का। इसको 4 स्क्रू रहते हैं, कभी कभी अपने रेगुलर फैन को 3 स्क्रू रहते हैं। इसको खोलने के लिए 4 स्क्रू रहते हैं। देखिए आसानी से खुल गया। तो आप देखते होंगे, देखो इधर ये शाफ्ट ऐसा कट हो गया है यहाँ पे, इसकी वजह से ये ज़्यादा आवाज़ करता है। पूरा कट हो गया है सॉफ्ट। ये बेरिंग यहाँ पे बेड थी लेकिन यहाँ पे पूरा वो छिल गया है, कट हो गया है। देखिए बेरिंग भी पूरा कोड़ा पड़ गया है, उसके अंदर ग्रीस मारेंगे तो ये सही हो जाएगा। लेकिन इसका मेन प्रॉब्लम ऐसा है कि आवाज़ इस वजह से करता है कि सॉफ्ट को बहुत जगह से कट हो गया है ये सॉफ्ट। तो इसको हम ठीक करेंगे और ये ठीक करने के बाद एकदम स्मूथ चलेगा बिना आवाज़ करे हुए। तो चलिए इसको सॉफ्ट का काम करते हैं। सबसे पहले ये बेरिंग को ग्रीस कैसे भरा जाता है, तो यहाँ पे देखिए आपको एक कैप मिलती होगी। ये कैप ऐसे कुछ निकाल लेने का। देखिए इस कैप निकल गई। तो इसके अंदर आपको ग्रीस दिखता होगा। अभी इसके अंदर थोड़ा ग्रीस भरेंगे हम। इसके अंदर थोड़ा ऐसा ग्रीस भर गया। ग्रीस भरते समय थोड़ा दबा के भरने का ताकि वो अच्छे से अंदर जाए। इसको थोड़ी देर
ऐसे ग्रीस भर दिया, इसको थोड़ी देर साइड में रखते हैं। और ये जो शॉप काटा हुआ है तो इसको ठीक कैसे करेंगे, हमारे पिछले वीडियो में आपको दिखा है, फिर भी दिखा रहे हैं इसमें भी। देखिए यहाँ पे पूरा शाफ्ट कट होगा, इसकी यहाँ पे बेरिंग आपको एक पुराना बेरिंग लगा के दिखते हैं, बेरिंग पूरा उसके अंदर लूज बैठेगा। 6201 का बेरिंग रहता है नीचे, ये पुराना वाला बेरिंग आपको लगा दिखाते, देखिए आसानी से बेरिंग जाता है और पूरा हिल रहा है अंदर, आप देखते होंगे। देखिए पूरा बेरिंग हिल रहा है शॉफ्ट के अंदर जाते, ये बेरिंग इसके अंदर टाइट जाना चाहिए और हथौड़ी से ठोकने के बाद ये अंदर जाता है, ये बेरिंग इतना आसानी से जाता नहीं, तो ये बहुत आसानी से जा रहा है और बहुत ज़्यादा हिल डुल रहा है, ये देखिए आपको देखते होंगे। तो इसको यहाँ पे हमें एक तो शॉफ्ट बदल कर सकते, और आपके पास शॉफ्ट नहीं होगा, कम खर्चे में काम करना होगा तो आपको कैसे कम खर्चे में काम करते दिखाते आपको बताया मैंने। ना बेरिंग बदलो ना शॉफ्ट बदलो, फिर भी फैन एकदम अच्छे से चलेगा, ये आपको दिखाएंगे हम। तो देखिए यहाँ पे क्या करेंगे हम, जो इधर मार्किंग गिरा है वो मार्किंग को हम, हमारे यहाँ से ऐसा कोई आपके पास कोई चीज़ होगा लोहे का, तो हमारे पास ये कानस है, हमारे यहाँ पे कानस बोलते हैं, ये कानस है, इसके यहाँ पे हम पंच करेंगे। इसको आप पंच भी बड़ा कर सकते हैं, लेकिन पंच से क्या होता है ज़्यादा हो जाता है बेरिंग, फिर टाइट बैठती है, तो इससे आसानी से उसको यहाँ पे मार्किंग ज़्यादा करेंगे यहाँ पे हम, ताकि हमारी बेरिंग इसके अंदर टाइट बैठेगी। बेरिंग बहुत टाइट बैठनी चाहिए, तब जाके वो आवाज़ नहीं करेगी। और ऐसे मारते समय ध्यान रखने का वाइंडिंग हमारा अच्छा है, वाइंडिंग को लगना नहीं चाहिए, वो इस सबसे मारेंगे। और देखिए इधर अपने हमने पंच कर दिया है, तो ये देखिए बेरिंग का भी आसानी से अंदर जाती है नहीं, इतना बाहर रहती है बेरिंग, इसको ठोकने के बाद ही अंदर जाएगा। फिर भी ये थोड़ा उसको और पंचिंग करेंगे हम, इसको कैसे ज़्यादा उसको खड्डा पड़ गया है, ज़्यादा उसको कट हो गया है सॉफ्ट, इसकी वजह से वो चलते चलते आवाज़ करता है पंखा। ना उसके बेरिंग बदलो या ना सॉफ्ट बदलो, फिर भी कम 1 रुपये भी खर्चा न किए बगैर पंखा अच्छे से चलेगा। 1 रुपये भी खर्चा किए बगैर ये पंखा एकदम अच्छे से चलेगा। देखिए अच्छे से मार्किंग हो गई इसकी। अभी बेरिंग डाक देखते हैं, अभी थोड़ा भी बेरिंग अंदर जाता नहीं। अभी इसको फिटिंग करेंगे फैन को। पूरा फैन खोले बगैर हमने उसको आपको चाहिए, ऊपर से खोला भी नहीं हमने, नीचे की तरफ प्रॉब्लम है तो नीचे की तरफ ही खोल दिया है और इसको आसानी से फिट करेंगे। यहाँ पे हमने बेरिंग को ग्रीस लगाया था, इसको फिट करेंगे यहाँ पे, ऐसे जैसे था वैसे फिर से फिट कर देने का। इसको जैसे जैसे 4 नट निकले थे वो 4 नट उसको अच्छे से लगा लेंगे। हम जितने भी वीडियो बनाते सब वीडियो हम पूरे प्रैक्टिकल करके बताते हैं, सब आपको शुरू से लेकर लास्ट तक ऐसे वीडियो बनाते, कभी भी काट छट करते नहीं। जैसे आपको इधर वीडियो बनाते वैसे के वैसे आपके तरफ हम वीडियो डालते हैं, ताकि आपको सब समझ में आ जाए। थोड़ा भी वीडियो में काट छट करते नहीं, थोड़ा वीडियो लंबा ज़रूर होता है लेकिन वो आपके समझ में आ जाएगा आसानी से। ये स्क्रू टाइट करते समय एकदम बराबर टाइट करने का। एकदम फिर चालू होगा, इसका कैपेसिटर कनेक्शन करेंगे। आपको पहले चालू करके दिखाया था तो बहुत आवाज़ आता था,
अभी इसको फिर से चालू करके दिखाएंगे तो आपको दिखेगा आवाज़ में कैसा फ़र्क आया है। जैसे पहले था कैसे कनेक्शन, और ये कनेक्शन पहले खोलते समय आप ध्यान रखने का, उसका 3 प्रकार का कलर का वायर रहता है। कौन से कलर की वायर किधर लगाइए ये आपको पहले देख लेने का। डायरेक्ट फैन खोलेंगे फिर फिट करने के समय आपको थोड़ी दिक्कत हो जाएगी, कौन सा वायर किधर है कौन सा है। चाहे आप उसका फ़ोटो भी निकाल लगा सकते हैं या एक कागज़ पेन पे लिख के भी रख सकते हैं कि कौन सा कलर का वायर को किधर लगाया था। अभी हमें पता था तो हमने डायरेक्ट जोड़ दिया इधर। तो आपको थोड़ा सा खोलते समय ध्यान रखने का कि कौन सा वायर किधर है कौन सा वायर किधर है। ये हिसाब से आप वो वायर पहले लिख लेने का, उसका एक फ़ोटो खींच के लेने का, तो आपको फिर से जोड़ने के लिए आसान हो जाएगा। फिर आपको ये चालू करके दिखाते हैं। फिर से आपको चेक करके दिखाते हैं यहाँ पे। फिर आपको चेक करके दिखाते हैं। देखिए एकदम आसानी से चालू हो गया, थोड़ा भी आवाज़ करता नहीं। एकदम 1 रुपये भी खर्चा किए वगैरह अपना फैन का एकदम आसानी से चालू हो गया। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताने का। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।